नमस्कार दोस्तों, आर फिल्टर सपोर्ट में आपका स्वागत है। दोस्तों आपके सामने जो वाटर प्यूरीफायर दिख रहा है, इस वाटर प्यूरीफायर का ही देखिए ऐसा आवाज़ आ रहा है। ये पंप का ऐसा आवाज़ आ रहा है, चूहे जैसा आवाज़ आ रहा है। तो जैसे लगता है बूस्टर पंप के अंदर से कुछ आवाज़ आ रही है चूहे जैसी। दोस्तों ये कुछ नहीं है, ये इसका बेरिंग का आवाज़ आ रहा है। पंप के अंदर जो बेरिंग है, ये बेरिंग ख़राब हो चुकी है। तो इसको कैसे रिपेयर करना है, चलिए देखते हैं। दोस्तों इस पंप को मैंने खोल दिया है और इसको देंगे हम इलेक्ट्रिक कनेक्शन और नीचे निकल कर देखेंगे क्या आवाज़ में कुछ फ़र्क पड़ता है या कुछ नहीं है। तो इस तरह से आपको इलेक्ट्रिक कनेक्शन देना है, जो एसएमपीएस के साथ वाइट वाला रेड के साथ और ब्लैक वाला ब्लैक के साथ एसएमपीएस का कनेक्शन आपको दे देना है। इसमें तो कुछ ज़्यादा नया नहीं है, मैं आपको हर बार बताता ही हूँ। और इस तरह से आपका आवाज़ मार रहा है पंप, ये देखिए। तो इतना कुछ फ़र्क नहीं पड़ा है, वैसा ही आवाज़ आ रहा है जैसे अंदर आवाज़ आ रहा था। दोस्तों इसको कैसे रिपेयर करना है, किस तरह से रिपेयर करना है, मैं आपको बहुत ही अच्छी ढंग से बताऊंगा। दोस्तों आज का वीडियो पूरा देख लीजिए। आज का वीडियो देखेंगे तो आप अपना वाटर प्यूरीफायर का जो रिपेयरिंग है अच्छी तरह से सीख जाओगे। दोस्तों मैं दावे के साथ कहता हूँ, ये आप सीख जाओगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, पीछे वाले 2 स्क्रू निकालने हैं, क्योंकि पंप से वाइंडिंग से पीछे से आवाज़ आ रही है। तो हम पीछे वाले स्क्रू ही खोलेंगे। अगर पानी से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम है तो हेड खोलना पड़ता है, आगे से खोलना पड़ता है। लेकिन पानी से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम नहीं है, हमारा आवाज़ से रिलेटेड प्रॉब्लम है। स्पार्किंग जैसा आवाज़ आता है, जैसे पार्किंग हो रहा है, या फिर चूहे जैसी आवाज़ आ रही है, जैसे चूहे की आवाज़ आती है, ची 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 जैसी आवाज़ आती है ना, ऐसे आवाज़ आ रही है अंदर से। तो बेरिंग का मामला हम देखेंगे, बेरिंग क्या हुई है, ब्लॉक हुई है, अटक गई है, या जाम हो गई है, ख़राब हो गई है, कुछ भी हो सकता है, बता नहीं सकते। जब तक हम अंदर नहीं जाएंगे, अंदर से उसको खोलेंगे नहीं, तब तक बता नहीं सकते। इस तरह से आपको स्क्रू निकालने हैं। ये देखिए, आराम से स्क्रू निकालना है, साइड में रख देना है, बहुत ही अच्छी तरह से रख दीजिए। अगर गुम हो गई तो पंप आपको दूसरा परचेज़ करना पड़ेगा, क्योंकि ये ऐसे स्क्रू मार्केट में आसानी से नहीं मिलते, मतलब ना के बराबर है। तो दोस्तों ये देखिए, इस तरह से ये भी निकाल दिया। और देख सकते हैं आप इसकी लंबाई। तो ये स्क्रू आपको संभाल के रखना है, क्योंकि यही लाइफ है बूस्टर पंप की, ये नहीं है तो बूस्टर पंप नहीं है। तो ये तो रिमूव हो चुका है। अभी कैप हम निकालेंगे। ये देखिए, पीछे वाली कैप निकालते समय आपको क्या करना है, अपना जो स्क्रू ड्राइवर है उसकी मदद से, उसकी जो नोक होती है उसकी मदद से आपको निकाल देना है इस तरह से। दोस्तों ये वीडियो आप स्किप करके देखोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। मैं क्या कर रहा हूँ ये आप देख पाओगे, लेकिन किस तरह से कर रहा हो ये समझ में नहीं आएगा, क्योंकि इसमें एक एक सेकंड इम्पॉर्टेंट होता है, बहुत क्रिटिकल काम होता है, क्योंकि इलेक्ट्रिक स्फीयर का काम है दोस्तों ये। तो ये देख सकते हैं आप, ये कैप निकाल दी है और अंदर आपको दिख रही है बेरिंग। तो यही बेरिंग ब्लॉक है दोस्तों, इसकी वजह से ही अपना बूस्टर पंप आवाज़ मार रहा है। और अंदर देखिए डस्ट कितनी जमा हुई है, तो ये डस्ट भी हमें क्लीन करनी पड़ेगी। तो पूरा सर्विसिंग होने वाला है बूस्टर पंप का, पूरा की पूरा रिपेयरिंग होने वाला है। तो ये आगे से देखिए वाइंडिंग साइड में निकाल दिया। और तो दोस्तों देखेंगे, अभी इसको पहले क्लीन करेंगे, पहले कुछ प्रॉब्लम देखेंगे, कुछ के अंदर कुछ पानी वगैरह गया है क्या, कुछ लीकेज वगैरह है क्या, वायर टूट गई है क्या, क्या कुछ हो गया है क्या, जो अनवांटेड एक्टिविटीज़ होती है ये कुछ होती है क्या, ऐसे आपको देखना है, परखना है, बाकी कुछ नहीं इसमें। और उसके बाद ही आपको पूरा क्लीनिंग करके लेना है जो हाउसिंग है इसका। तो ये देखिए बेरिंग यही पूरी तरह से ब्लॉक हो गई है, लेकिन वाइंडिंग घूम रहा है। वाइंडिंग तो घूमेगा ही घूमेगा, क्योंकि बेरिंग का और वाइंडिंग का मामला अलग अलग है। तो ये जो हाउसिंग है इसके अंदर जो डस्ट है, ये डस्ट पहले निकाल कर लेंगे, क्योंकि ये डस्ट भी पंप को घुमाने से या घूमने से रोक रही है। ये देखिए, ये डस्ट भी आपको अच्छी तरह से निकाल लेनी है, ताकि पंप आपका नए पंप जैसे वर्किंग करने लगेगा जब आप रिपेयरिंग करके उसको वापस जोड़ देंगे। तो एक कॉटन लेता हूँ, और अगर आप रिपेयर कर रहे हैं तो आपको भी लेना पड़ेगा, ऐसा कॉटन ध्यान में रखिए। इस तरह से ये कॉटन लेना है, अच्छी तरह से साफ़ करना है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से दोस्तों साफ़ करना है, क्योंकि साफ़ सफाई इसमें इम्पोर्टेंट होती है।
ये हाउसिंग क्लीन होने के बाद हम अपने वाइंडिंग की तरफ मोड़ेंगे। वाइंडिंग को, यानी कि वाइंडिंग का तो कुछ प्रॉब्लम नहीं है, पंप थोड़ा थोड़ा भाग रहा है तो वाइंडिंग का कोई प्रॉब्लम हो ही नहीं सकता है। सिर्फ आपको बेरिंग के बारे में सोचना पड़ेगा, बेरिंग किस तरह से रिपेयर करना है। तो ये हो गया है क्लीन। इसके बाद वाइंडिंग भी थोड़ा क्लीन करके लेते हैं, क्योंकि वाइंडिंग के ऊपर भी डस्ट होती है, तो इसको भी क्लीन करके लेना है। तो ये देखिए, इस तरह से आपको ये क्लीन करना है। इसमें ज़्यादा कुछ टेंशन लेने वाली बात नहीं है दोस्तों, बहुत ही आसान है। जितना आसान है उतना क्रिटिकल है, और जितना क्रिटिकल है उतना आसान है। सिर्फ आपको ध्यान देना पड़ेगा। और ये कार्बन वाली कैप, मतलब ये जहाँ से हमारा इलेक्ट्रिक करंट इंसर्ट होता है इस पंप के अंदर जाता है, तो ये वायर, ये देखिए, ये वाली वायर और ये वाली वायर, ये दो वायर्स अंदर वाली कार्बन को, यानी कि वाइंडिंग को करंट प्रोवाइड करती है। इसको भी आपको क्लीन करना है, इसके अंदर भी डस्ट जमा हुई है। तो ये कार्बन है, इसकी मदद से ही अपना पंप चलता है। तो ये कार्बन को भी थोड़ा स्क्रू ड्राइवर की नोक से क्लीन करना है। ये देखिए, इस तरह से, ये देखिए, ज़्यादा ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करना है दोस्तों, हल्का हल्का करना है, क्योंकि ये कार्बन बहुत सॉफ्ट होता है। अगर ज़्यादा आप प्रेस करोगे तो टूट जाएगा ये। तो आराम आराम से आपको उसको क्लीन करना है। तो देख सकते हैं आप, तो इसके अंदर जहाँ अपनी बेरिंग रेस्ट होती है, इसके अंदर की जो क्या बोलते हैं उसको हम, बेरिंग रेस्ट होने वाली जगह होती है, इसको भी आपको क्लीन करके लेना है। ये देखिए, यहाँ ही अपनी बेरिंग रेस्ट होती है। जो बेरिंग हमारी जाम हुई वाइंडिंग के ऊपर की जो बेरिंग है, तो इसी स्लॉट में ये जो कार्बन के नीचे का स्लॉट है वहाँ रेस्ट होती है बेरिंग। तो आपको इस तरह से कॉटन लगाकर भी थोड़ा क्लीन करना है, क्योंकि अंदर की डस्ट पूरी तरह से निकल जाती है। आप अगर कॉटन लगा के इसको क्लीन करोगे तो दोस्तों, इस तरह से ये क्लीन हो चुका है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्लीन हो चुका है। तो इसको भी थोड़ा साइड में रख दीजिए। इसके बाद आपको ये भी क्लीन हो गया है, देखिए, इसको भी थोड़ा साइड में रख देना है, क्योंकि इसका भी काम हो चुका है। अभी काम इस बेरिंग का बचा है। ये देखिए, पूरी तरह से ब्लॉक है, घूम नहीं, थोड़ी भी नहीं घूमती, कुछ भी करो, कितना भी घुमाओ। तो ये बेरिंग को तो सबक सिखाना ही पड़ेगा। ये देखिए यार, थोड़ा भी नहीं हिलता है। ये नीचे की कैप में पूरी तरह से फिट हो जाएगा तो कैसा चलेगा। तो ये बेरिंग की जो सेफ्टी कैप है, इसको हम निकाल देंगे। बेरिंग के अंदर जो बॉल होते हैं, उस बॉल को सेफ्टी के लिए लगाया होता है ये कैप। तो ये कैप आपको रिमूव करना है, तभी अपनी बेरिंग रिपेयर हो जाएगी या कर पाओगे आप। ये देखिए, अंदर देखिए बॉल दिख रहे, बॉल तो अच्छे कंडीशन में दिख रहे हैं दोस्तों। आपको सिर्फ ऑयल छोड़ देना है इसके अंदर। ये देखिए, कंडीशन तो बहुत बेहतरीन है इसकी। ये सिर्फ ब्लॉक हुआ है रस्ट होने की वजह से। तो ऑयल अपना बालों को लगाने वाला या खाने वाला ऑयल लगा सकते हैं आप। तो ये देखिए, इस तरह से आपको घुमाना है। थोड़ा थोड़ा हिलने लगा है दोस्तों, तो चालू हो जाएगा ऐसा मुझे लग रहा है। देखिए, अभी थोड़ा थोड़ा वर्क कर रहा है। देखिए, ये देखिए, अभी तो पूरा राउंड मार लिया, मतलब ये पंप अभी रिपेयर होकर ही रहेगा। तो ये देखिए, पूरी तरह से घूम रहा है, बहुत ही टोटली घूम रहा है, बहुत ही अच्छी ढंग से फ्री हो गया है ये। तो काम तो बढ़िया हो गया है दोस्तों यार, ये बेरिंग रिपेयर हो चुकी है। अभी देखेंगे ये पूरा असेंबल करने के बाद चलता है या नहीं चलता है। तो बेरिंग का तो काम हो चुका है। मेरे पास अभी ग्रीस नहीं है दोस्तों, अगर हम इसको ग्रीस लगाते तो ये लंबे समय तक चल जाता, लेकिन अभी ऐसे ही हम काम चला लेते हैं इस ऑयल की मदद से ही। ये कैप लगा देंगे इसके ऊपर की, और
पंप रीअसेंबल कर देंगे, जैसा हमने खोला था वैसा ही लगा देंगे इसको। तो ये देखिए घूम रहा है। तो वाइंडिंग को तो लगा देता हूँ हाउसिंग के अंदर, और पीछे से हम लगाएंगे अपनी ये इलेक्ट्रिक सप्लाई वाली कैप। तो इस कैप को लगाते समय आपको ध्यान में रखना है, बेरिंग के ऊपर कैप रेस्ट करनी है। इस तरह से बेरिंग को फेस टू फेस रेस्ट हो जाएगी, और अपने स्क्रू ड्राइवर की मदद से एक कार्बन नीचे दाबना है। अंदर के जो 2 कार्बन्स है, इसको एक को नीचे की तरफ ढकेलना है और दूसरे को ऊपर की तरफ ढकेलना है। तो बेरिंग के ऊपर वो दोनों कार्बन लोड हो जाएगी। तो 2 कार्बन बेरिंग के ऊपर लोड हो गए तो पंप अपना जुड़ गया, मतलब कैप अपनी लग गई। तो इस तरह से दोस्तों आपको जो कैप है ये लगा कर हो चुकी है, फेस टू फेस लग चुकी है। अभी हम क्या करेंगे, इसके जो स्क्रू है, ये स्क्रू जो लंबे वाले पीछे की साइड के, ये लगा देंगे। इस तरह से डाल देना है और पहले हल्के हल्के टाइट करना है, दोनों भी हल्के हल्के टाइट करना है, और फिर बाद में पूरे जोश के साथ या ताकत के साथ टाइट करना है, फिट टाइट करना है इस तरह से। ये देखिए अब देखिए दूसरा भी स्क्रू मैंने डाल दिया है, और दूसरा स्क्रू भी टाइट कर देंगे हम। ये देखिए इस तरह से आपको भी टाइट करना है। अभी चालू करेंगे हमारा बटन। ये देखिए अभी इलेक्ट्रिक सप्लाई दे दी है, और आवाज़ देखिए बहुत ही बेहतरीन ढंग से अपना वाटर प्यूरीफायर यानी कि अपना बूस्टर पंप काम कर रहा है दोस्तों। ये देखिए चूहे जैसी आवाज़ नहीं आ रही है, देखिए प्योर पंप की तरह आवाज़ आ रही है, और ये पंप कभी बंद नहीं पड़ेगा, ये मैं दावे के साथ आपको कह सकता हूँ। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।